नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल वनस्पति ज्ञान पर। आज मैं आपसे ऐसे पौधे के बारे में बात करने जा रही हूँ जिसके तेल का उपयोग व्यावसायिक तौर पर काफ़ी किया जाता है। उसके साथ साथ यह आयुर्वेदिक गुणों से भी भरपूर है। जी हाँ दोस्तों, आज मैं बात करने जा रही हूँ अरंडी के पेड़ के बारे में। अरंडी का पेड़ एक पुष्पीय पौधे की तरह 12मासी झाड़ी है। इसके पत्ते हथेली के आकार के दांतेदार हाशिए की तरह होते हैं एवं इसका तना कमजोर होता है। यह पेड़ मूलतः दक्षिणी पूर्वी भूमध्य सागर, पूर्वी अफ्रीका एवं भारत की उपज है, किंतु अब उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में खूब पनपा एवं फैला हुआ है। इसका अगर वानस्पतिक नाम देखें तो इसका नाम है रिसिनस कॉम्युनिस और इसे अंग्रेजी में कैस्टर ऑयल प्लांट कहते हैं। इसे अन्य भाषाओं में भी अलग अलग नामों से जाना जाता है, जैसे वातारी, चित्रबीज, अरंडी, रेंडी, भेरोंटा, इरी, एरंडो, आमुडामू और अनेल आदि। इसके पत्ते, बीज, जड़, फूल और उनसे निकले तेल का इस्तेमाल आँख संबंधी समस्या, पाइल्स, खांसी, पेट दर्द जैसी समस्याओं के लिए प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, आइए इसके अन्य औषधीय गुणों के बारे में हम जानते हैं। इसकी एक दो बूंद अगर नेत्रों में डाली जाए तो नेत्र विकारों का शमन होता है। अगर 500 मिलीग्राम अरंड के पत्तों का रस में 3 मिलीग्राम तेल एवं समान भाग गुड़ मिलाकर चाटने से खांसी दूर हो जाती है। अरंडी के पत्तों का रस नित्य 2-3 बार छोटे बच्चों की गुदा में लगाने से गुदाकृमि यानी कि चुनूने मर जाते हैं। अगर हम 20 से 30 मिलीलीटर अरंड के पत्तों के काढ़े में 15 मिलीलीटर घृतकुमारी स्वरस मिलाकर प्रातः एवं सायं सेवन करने से अर्श यानी कि पाइल्स में लाभ होता है। अगर प्रसव के समय 25 मिलीलीटर अरंड तेल को चाय या दूध में मिलाकर गर्भवती स्त्री को देने से प्रसव शीघ्र हो जाता है। अरंड के पत्तों को गर्म कर पेट पर बांधने से मासिक विकारों का शमन होता है। अरंड के बीजों को पीसकर जोड़ों में लेप करने से गठिया की सूजन मिटती है। अरंड के तेल के नियमित मालिश करने से बालों की समस्या दूर होती है एवं बाल मजबूत होते हैं। अगर हम 10 से 15 ग्राम अरंड के फलों को पीसकर एवं छानकर जो अफीम जिसने ज़्यादा खाई हुई है उसको पिलाने से अफीम का विष उतर जाता है। तो ये थी अरंड के बारे में औषधीय जानकारी। दोस्तों, अगर ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।